तो मेरे भाई को चाहिए था एक नया स्मार्टफ़ोन जिसमें कि वो कुछ वीडियो एडिटिंग वगैरह भी कर सके और कुछ गेम्स भी खेल सके। और उसके पास पैसे थे 12 के, मतलब 12,000 रुपये। तो मैंने उसे कहा कि क्यों ना मैं तुम्हें 10,000 रुपये में एक पीसी ही बना करके दे दूँ। बाद में तुम उसमें एडिटिंग तो आराम से कर ही लोगे, कुछ छोटे मोटे गेम्स भी खेल लोगे। एंड बाद में तुम उसमें एक RX 570 या फिर 1650 या 1660 या नहीं सॉरी 1650 1660 काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा, सॉरी मेरी गलती। तो उसमें एक 1060 लगा के गेमिंग भी अच्छे से कर सकते हो, GTA 5 वगैरह। तो चलिए बिना किसी ज़्यादा टाइम वेस्ट किए हुए सीधे आते हैं अपने पीसी बिल्ड पे, जो कि हमने बनाया है 10K में। देखते हैं कैसा होता है। तो ये पहले मैं आपको बता दूं, ये पीसी बिल्कुल भी 10K के अंदर आ जाएगा, किसी भी हाल में आपको 10K से 1 रुपये ऊपर नहीं जाने वाला। तो इसके लिए हम लोग प्रोसेसर लेंगे, वो है i5 3470, जो कि एक थर्ड जनरेशन का प्रोसेसर है। एंड थर्ड जनरेशन में वैसे 3570 भी आता है, ठीक है, बट वो मैं नहीं ले रहा हूँ बिकॉज वो 2500 का है। आप चाहे तो वो भी ले सकते हो, बट इसमें और इसमें ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है, 2-3 या 5-6 FPS का ही अंतर होगा। तो अगर आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जैसे इसमें अगर 35 FPS आ रहा है तो उसमें 40 FPS आएगा, तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप उसे ले सकते हैं। उसके बाद मैंने ये लिया है जेब्रोनिक्स का H61 का मदरबोर्ड, जो कि काफ़ी सही है। LGA 1155 सॉकेट। 1155 अगर आपको नहीं पता तो सेकेंड और थर्ड जनरेशन के प्रोसेसर्स के लिए होता है। इसका प्राइस फ़िलहाल 2700 था, मुझे नहीं पता कैसे, बट ये अब 2849 का हो चुका है। बट कोई नहीं, कोई नहीं। इसमें आप देख सकते हैं, आपको यहाँ 2 रैम चैनल्स दिए हुए हैं, यहाँ प्रोसेसर लगा लें। और क्या क्या है भाई, ठीक है, ये ग्राफिक्स कार्ड के लिए बढ़िया है, अच्छा है ये। उसके अलावा आप एक 8 GB का रैम लेंगे, वो आप DDR3 ही लेंगे। 1600 मेगाहर्ट्ज़ काफ़ी अच्छा है, सपोर्ट कर देगा। और सॉरी, यहाँ मैं देख रहा था, ये रहा। बट इसमें क्या है यार, ये मैं कंसिस्टेंट का लेता हूँ बिकॉज क्रूसियल का भी फ़िलहाल उतना सस्ता नहीं मिल रहा है, पता नहीं क्यों। DDR3 8 GB रैम कंसिस्टेंट 1845। कंसिस्टेंट वैसे मुझे उतना पसंद नहीं है कुछ खास। क्रूसियल का ये आप देख सकते हो, ये है 8 GB, बट ये DDR4 है, जो कि हमारे में सपोर्ट ही नहीं करेगा। तो ये वाला रैम हम लेंगे। SSD 256 GB हम लेंगे, एक्चुअली 240 GB क्रूसियल का 1750 रुपये में। ओके यार गाइस, सॉरी, जो बाहर से डिस्टर्बेंस आ रहा है, मेरा घर काफ़ी ऐसे रोड के साइड में, सॉरी। तो जो SSD आप लेंगे वो भी SATA होना चाहिए, ठीक है, SATA केवल उसमें होनी चाहिए। NVMe हमें सपोर्ट अगेन नहीं करेगा। उसके बाद गाइस हम लोग लेंगे ये NT स्पॉट का 400 वाट का पावर सप्लाई। और ये ग्राफिक्स कार्ड को भी आपको सपोर्ट कर सकता है। 1050 Ti का मैंने देखा था, आराम से कर सकता है। 1060 भी कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। एंड और क्या होता है भाई, प्रोसेसर हो गया, मदरबोर्ड हो गया, रैम, SSD, पावर सप्लाई, ये CPU फ़ैन। तो भाई CPU फ़ैन का वैसे मुझे कोई एक्सपीरियंस नहीं है, बट आपको जनरली 300 में मिल जाएगा, आप लोकल दुकान से ही ले लें। वो उनको आप कहेंगे तो वो आपको उसमें थर्मल पेस्ट लगा करके देंगे। एंड कैबिनेट भाई, यस कैबिनेट मैंने यहाँ नहीं सर्च किया है। कैबिनेट मैं काफ़ी छोटे शहर में रहता हूँ, बट वहाँ भी अगर आप देखो तो लोकल दुकान में 300 में मिल जाते हैं। तो चलो अब सबका भाई प्राइस ऐड कर लेते हैं। कैलकुलेटर में खोल देता हूँ। ओके भाई, ऐड करते हैं सारा प्राइस। सॉरी, 2099 प्लस 2849। ओके, सो प्लस 2849, टोटल हो गया 4948 प्लस 1845 प्लस 1750, so yeah, प्लस 1185 प्लस ये आप जोड़ लो भाई 269, ठीक है। बट आप 300 जोड़ लो यार। चलो मैं जोड़ देता हूँ 300। तो ये होता है आपको 10,028 रुपये। ओह, कैबिनेट तो मैं जोड़ना ही भूल गया। तो 10,328 रुपये, 10,000 से गाइस थोड़ा सा ही ऊपर हो गया, 328 रुपये, बिकॉज इसका जो प्राइस है ये पहले 2700 के आसपास हुआ करता था, बट ये 150 रुपये से बढ़ चुका है, आप देख सकते हो। अच्छा, अब आप बोलोगे भाई इसमें FPS कितनी आएगी, तो इसके मैं आपको एक वेबसाइट बताता हूँ जिसका नाम है हाउ मैनी FPS। ऐसे और भी बहुत सारी वेबसाइट्स होते हैं। इस वेबसाइट की एक कमी ये है कि इसमें सारे गेम्स नहीं है, बहुत कम ही गेम्स हैं, जैसे GTA 5 फ़िलहाल। इसको मैं खोल लेता हूँ एंड यहाँ मैं डाल देता हूँ भाई i5 3470, ये हमारा प्रोसेसर था, ठीक है। रेजोल्यूशन भाई 1080p से इसमें कम नहीं हो सकता है, ठीक है, तो कोई नहीं।
सेटिंग्स हम भाई मीडियम सेटिंग्स कर लेते हैं। एंड ग्राफिक्स कार्ड RX 570 जो है वो आपको न्यू 20,000 मिल जाता है, बट सेकेंड हैंड मार्केट्स में OLX पे 10,000 मैंने मिलता हुआ देखा है। तो अगर आप उसको बाद में कभी लगा लेते हो यार 6 महीने 8 महीने बाद, तो आपको ये 54 to 84 FPS दे देगा मीडियम सेटिंग्स में। एंड हाई में आप कर सकते हो 35 to 57। मेरे ख्याल से एनीथिंग अबव 30 इज़ गुड, 35 अबव इज़ गुड। सो ये आपको ठीक है। ये ऑफसेट है, मतलब इतना एवरेज। एंड अगर आप एवरेज देखो तो 46 के अराउंड ठीक ठाक ही है, ज़्यादा कुछ खास नहीं है इसमें। वैसे UHD 25 लगता है इसमें। बाकी बेसिक जो काम वो आप कर सकते हैं, वीडियो एडिटिंग वगैरह आप कर सकते हैं। विंडोज़ 7 और 10 आप काफ़ी आसानी से चला सकते हैं, मैं बोलूँगा 10 ही चलाओ। और भी बहुत सारा कुछ आपको काम, वीडियो एडिटिंग आप छोटे मोटे कर सकते हो। OBS से मुझे नहीं पता आप रिकॉर्ड कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे, आई डोंट नो, बट ओपन शॉट पे आप एडिटिंग ज़रूर उसको कर पाओगे, ठीक है। सैन एंड्रियास वगैरह तो आराम से निकाल के दे देगा आपको, वाई सिटी वगैरह आराम से निकाल देगा। एसेसिन क्रीड के जो पुराने गेम्स हैं, मतलब कोई सा भी गेम भाई जो 2013 से मान लो आप पहले आया है, वो आपको ये 1030 पे भी वैसे लगा कर देगा आई गेस। मैं ट्राई करता हूँ GT 1030 ग्राफिक। यार ये तो 8-6 हज़ार मिलता, 6 से 8 हज़ार मिलता रहता है ऑनलाइन न्यू, ठीक है। तो इसमें भी आप अगर देखो मीडियम सेटिंग्स पे, तो ये लाइक ठीक ठाक FPS आपको दे रहा है। अगर आप 720p कर लोगे, जो कि इसमें नहीं है फ़िलहाल इस वाले में, किसी और अगर आप लाइक सॉफ्टवेयर देखते हो तो उसमें आपको दिखा देगा ये जो सपोर्ट किया होगा जो। तो अगर आपका 720p का मॉनिटर है तो उसमें अगर आप करते हो तो मीडियम सेटिंग्स में ये आपको 35 से 45 FPS भी दे सकता है। बिकॉज आपका मॉनिटर अगर जितना लाइक पिक्सल बढ़ेगा, देखो मैं आपको पिक्सल बढ़ा कर दिखाता हूँ, FPS और कम हो जाएगा। देखो तो अब 16 हो गया, वही 1800 भी था, तो देखो ये 25 हो गया, ठीक है। तो इधर अगर ये 720p रहेगा तो ये आराम से 35 से लेकर 50 के बीच में आपको दे देगा ये मीडियम सेटिंग्स पे, जो कि काफ़ी सही है। और अगर सेम अगर आप लगा लेते हो लाइक 1050 Ti, ये भी 14,000 में मिलता है नया। आप पुराना लोगे तो 7-8 हज़ार में ले सकते हो। इसमें देखो 1080 मीडियम में 45 to 71 दे रहा है। एंड अगर आप 720p में गाइज खेलते हो मीडियम सेटिंग्स पे विथ 3470, जो कि ये रहा, ठीक है, इंटेल कोर i5 3470। तो इसके बाद गाइज अगर आप खेलते हो और 1050 अगर आप लगा लेते हो तो 720p में आई गेस ये आपको नहीं भी तो 55 to 80-90 FPS दे देगा। अगर आपका बस मॉनिटर आपको 720p लेना है, और आपको ऐसा नहीं करना है भाई मेरे को बस गेम्स खेलना है, तो ऐसे ठीक है। बट अगर आपको एक भाई हमको वीडियो एडिटिंग करना है, मूवी वगैरह देखना है और बहुत सारा काम है, तो आप 1080p मॉनिटर ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब वीडियो को हम लोग काफ़ी ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं, यहीं पे इसको ख़त्म करते हैं। बाकी अगर आपको इसमें कोई और सजेशन हो या लाइक कोई सा भी क्वेश्चन हो तो आप ज़रूर से ज़रूर मुझे कमेंट करिए, मैं उसका जवाब ज़रूर से ज़रूर उसमें दे दूँगा। थैंक यू गाइज। वीडियो देखो बस 8 मिनट मैंने बता दिया। एंड हाँ एक और बात, अगर आपको लाइक कमेंट हो भाई तो आप पूछो ही, ठीक है। लाइक कर दो भाई अगर अच्छा लगे तो, नहीं लगे भाई तो छोड़ दो, कोई बात नहीं। कमेंट बताओ क्या इसमें लाइक क्या आपका सुझाव है, ठीक है। और मैं इसको कुछ दिनों में बना करके भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो कुछ दिनों में मैं इसको बनाऊंगा, अराउंड 1 महीने के अंदर मैं इसको बना के आपको रियल में इसका टेस्टिंग करके दिखाऊंगा। मैं इसमें सैन एंड्रियास वगैरह GTA 4 वगैरह चला कर दिखाऊंगा, तो उसकी आप चिंता नहीं करें। आप चाहते हैं मैं इससे भी सस्ते लेके आऊँ, मैं आपको लाइक 8,000 में 7,000 PC बिट लेके आऊँ। वैसे 8,000 आजकल $100 होता है ना। हाँ गाइस, तो ये आप देख सकते हो कितना था हमारा 10,328 अमेरिकन। आप लोग देख सकते हो हमने यहाँ $125 का PC बना दिया। $125 कुछ सस्ता भी होता है ना भाई, मैंने बताया ना मदरबोर्ड का दाम बढ़ गया। तो गाइस थैंक यू, बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय, टाटा।